हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रमोद कुमार। दोस्तों, आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आपका हेडफ़ोन जो है, अगर एक साइड वाला काम कर रहा है, दूसरे वाला साइड काम नहीं कर रहा है, तो उसके लिए हमें क्या करेंगे कि दोनों साइड वाली सेटिंग जो है कम करें। दोस्तों, सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग पे अपने मोबाइल की, और सेटिंग पे जाने के बाद नीचे स्क्रॉल करते हुए आपको जाना है एडिशन सेटिंग पे, और फिर आपको नीचे ढूँढना है एक्सेसिबिलिटी, इस पे जाना है और यहाँ पे आपको जाना है हियरिंग वाले ऑप्शन पे। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, राइट साइड फुल है, तो इसका मतलब ये आपका राइट वाला काम कर रहा है, लेफ्ट वाला काम नहीं कर रहा है। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, इसको जो है बीच में एकदम सेंटर पे रखना है। बस इतना ही दोस्तों आपको सेटिंग में करना है, और जैसे आप इसको सेटिंग में कर देंगे तो आपका जो दोनों साइड का जो है, लेफ्ट और राइट का एयरपोर्ट है, दोनों काम करना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रमोद कुमार। दोस्तों, आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आपका हेडफ़ोन जो है, अगर एक साइड वाला काम कर रहा है, दूसरे वाला साइड काम नहीं कर रहा है, तो उसके लिए हमें क्या करेंगे कि दोनों साइड वाली सेटिंग जो है कम करें। दोस्तों, सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग पे अपने मोबाइल की, और सेटिंग पे जाने के बाद नीचे स्क्रॉल करते हुए आपको जाना है एडिशन सेटिंग पे, और फिर आपको नीचे